काय मोदी जी क्या कर रहे? मैं लूट रहा हूँ। लूट रहे की खो? गरीब, दलित, पीड़ित, महिलाओं को, नौजवानों को, किसानों को मोदी जी आप इतने जन को लूट कैसे ले? एक के बाद योजनाओं के द्वारा मोदी जी अगर जब बात जनता को पता लग जाए तो जनता आपको विरोध करे। उनको जो करना है करे। मोदी जी जनता आपको विरोध करे और आपको वोट ना दे, फिर आप क्या करे हो? हम घर में घुस के मारेंगे।